आओ दोस्तों, आसमान में उड़ने का समय आ गया। बोइंग F-15ER ईगल ली एक ऐसा फाइटर प्लेन है जो ताकत और रफ्तार का दूसरा नाम है। इसकी जानदार पावर और बेहतरीन परफॉर्मेंस इसे एक खतरनाक लड़ाकू विमान बनाती है। F-15ER ईगल ली में 2 दमदार इंजन्स लगे हैं जो इसे मच 2.5 की रफ्तार से उड़ा सकते हैं। इतना ही नहीं, ये जहाज 29 पानी से 500 पाउंड तक के हथियार भी ले जा सकता है, यानी ये हर मिशन के लिए पूरी तरह तैयार रहता है। इसके सुपर एडवांस्ड एवियोनिक्स और रेडार सिस्टम इसे दुश्मन को धूल चटाने का मादा देते हैं। F-15ER ईगल ली का डिजाइन इसे हवा में गजब की तेजी और कंट्रोल देता है। तो अगली बार जब भी आसमान में देखो तो इस लाजवाब विमान की ताकत और काबिलियत को जरूर याद रखना। बोइंग F-15ER ईगल ली हर लड़ाई में आपका